अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट डॉक्टर रफ़ीउल्लाह। आज एक बहुत कॉमन और स्पेशल टॉपिक आप सबके लिए लाया हूं। आज का हमारा टॉपिक है रात के वक्त खुश्क खांसी होने की वजूहात। अक्सर मेरे पास यहाँ पे पेशेंट आते हैं, उनकी यही शिकायत होती है, डॉक्टर साहब मैं सारा दिन ठीक ठाक रहता हूँ या रहती हूँ, रात को जैसे ही जो है सोने की कोशिश करते हैं, बेड पे आते हैं तो खांसी शुरू हो जाती है और खुश्क खांसी होती है। ये मैं आपको टॉपिक दोबारा रिपीट करता हूँ कि रात के वक्त खुश्क खांसी होने की 5 बड़ी बड़ी वजूहात आज हम डिस्कस करेंगे। वैसे तो यूं तो बहुत काजेज हैं, लेकिन 5 जो कॉमन काजेज हैं हमारी कम्युनिटी में, तो उसमें सबसे पहले वजह आती है जर्ड, जिसे हम जर्ड कहते हैं, गर्ड भी कहते हैं कुछ लोग, GERD, गैस्ट्रोइसोफेजियल रिफ्लक्स डिजीज। यानी कि रिफ्लक्स, आपकी जो मैदे की तेजाबियत है वो यानी कि ऊपर आना वापस आना शुरू होती है, तो वो आपकी सांस की नाली के अंदर जा सकती है। 2 नालियां हैं हमारे गले में, एक जो है ना हमारी सांस की नाली है और पीछे की तरफ से जो है वो हमारे मुंह के जरिए, यानी कि जो हम खाना पीना करते हैं तो वो मैदे में जाती है। तो यही मैदे की सिक्रीशन फिर दोबारा जो है वापस, वो तो एसिडिटी होती है, उसमें एसिड होता है मैदे के अंदर, तेजाबियत होती है, तो वो जब सांस की नाली के अंदर जाएगा तो वो रात के वक्त आपको खांसी की तकलीफ में मुब्तला करेगा और वो खुश्क खांसी होगी। ये बड़ी वजह है। दूसरे नंबर पर बहुत ही कॉमन, यानी कि कुछ मेडिसिन है, ब्लड प्रेशर की मेडिसिन है, रेमिप्रिल के नाम से, इस तरह की जो एसी इनहिबिटर्स जिसे हम कहते हैं, तो वो मेडिसिन भी है जो लोग कंटिन्यूसली लेते हैं, वो तो कंटिन्यू होती हैं मेडिसिन, ब्लड प्रेशर की, शुगर की, जो भी हो, तो वो तो मुसलसल लेते रहते हैं, तो वो भी एक वजह हो सकती है आपके खुश्क खांसी की। और तीसरी वजह है ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया। ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया, ये इस टर्म को याद रखें। ये कुछ लोगों में होता है, ठीक है, ये जरूरी नहीं है कि हर किसी को होगा। ये मैं एक टर्मिनोलॉजी यूज की है, लेकिन ये आम लेमैन जो है, यानी कि इसको इस तरह समझें कि कुछ गिने चुने लोगों में होता है कि उनके जो पट्टे होते हैं, यहाँ के गले के पट्टे, वो जब रात को वो लेटते हैं तो वो रिलैक्स हो जाते हैं। वो पट्टे जब रिलैक्स होते हैं तो वो सांस की नाली के ऊपर प्रेशर डालते हैं, तो उसके ऊपर थोड़ा सा दबाव आता है। यूजुअली बहुत ओबीज या बहुत ही मोटे लोगों में इस तरह में, यानी कि ये होता है, बहुत ही रेयर डिजीज है। तो ये भी एक बड़ी वजह है ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया। और चौथी बड़ी वजह है रात के वक्त खुश्क खांसी की एस्थमा, दम्मा जिसे हम कहते हैं। कुछ लोगों के अंदर दम्मा होता है, दम्मा भी यही चीज है कि वो आपकी जो सांस की नाली है उसको तंग कर देता है। और 5वीं जो बड़ी वजह है वो है COPD, क्रॉनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज। ये यूजुअली उन लोगों में होता है जो लोग ज्यादा सिगरेट वगैरह पीते हैं, या ऐसी कंपनीज, ऐसी फैक्ट्रीज में काम करते हैं कि जहां पे वो डस्ट वगैरह इस तरह की चीजें, यानी कि बार बार एक्सपोजर उनका होता है। यानी कि कोई फर्नीचर वगैरह में कहीं पे काम कर रहा है तो उसकी रगड़ाई करते हैं, या कुछ इस तरह की चीजें, या कोई स्प्रे पेंट वगैरह वाली चीजें करते हैं, तो वो उनका एक्सपोजर जो है बार बार, यानी कि नाक के जरिए या मुंह के जरिए से वो अंदर जाती रहती हैं, तो फेफड़े यानी कि खराब हो जाते हैं। तो वो भी एक बड़ी वजह है। इसके अंदर एक और बड़ी काज है जो बहुत ही कॉमन है, वो भी उसे कहते हैं पोस्ट नेजल ड्रिप। यानी कि कुछ लोग हैं जिनके, यानी कि जिनको स्नीजिंग होती है, बार बार एलर्जी हो जाती है, तो वो उनके नाक के जरिए, यानी कि आप देखते हैं कि वो पानी निकल रहा होता है, तो वो जब रात को सोते हैं तो वो तो सारा जो है ना पीछे आएगा, वो तो आगे नहीं गिरेगा वो पानी, तो वो जो पानी है सारा पीछे आएगा, और कुछ जो पानी है, जो सिक्रीशन है, वो रतूबतें हैं, वो सांस की नाली के अंदर भी चली जाती हैं, तो वो इसको इरिटेट करती हैं, उसको फिर तंग कर देती हैं, तो फिर उससे भी खांसी होती है। तो ये बड़ी बड़ी वजूहात पे हमने बात की, यूँ तो बहुत ज़्यादा है, तो इसके इलाज पे भी कभी कभी बात करेंगे इंशाल्लाह। आपके कमेंट्स चाहिए होंगे, आपका लाइक और शेयर चाहिए होगा। शुक्रिया। अगली वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।